अस्सलामुअलैकुम जी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं electronics.urdu। तो आज हम इस एक चाइना मेड CRT टीवी को रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो चलो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो मैं इसको अभी प्लग लगा लेता हूँ जी। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने इसका प्लग लगा लिया है। सही हो गया जी। तो ये अभी हमारा टीवी चालू हो गया है। मैं आप इसकी पावर दिखा दूँ, ये देख सकते हैं आप, इसकी पावर भी आ गई है, लेकिन इसके अंदर कोई तस्वीर नहीं आ रही। तो मैं अभी इसका बटन प्रेस करता हूँ और देखते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये तस्वीर आ रही है, लेकिन इतनी सी आ रही है, आधी सी। ठीक है जी। लाइन आ रही है, एक सीधी सी वर्टिकल लाइन आ रही है। सही है जी। तो ये आप देख सकते हैं कि इसके अंदर वर्टिकली लाइन प्रॉब्लम आ रहा है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। ठीक हो गया जी। तो अब हम इसको खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। सही हो गया। तो मैं अभी इसको इसके सारे नट खोल दिए हैं। अब मैं इसकी बॉडी उतारने लगाऊँ। सही हो गया जी। तो अभी मैं इसकी बॉडी उतारने लगाऊँ। तो आप देख सकते हैं मैं अभी जो मैंने पहले ही सारे खोल दिए थे इसके। तो मैं अभी इसका कवर जो है वो उतारने लगा हूँ। तो मैंने कवर इसका उतार लिया। अब आप देख सकते हैं कि ये हमारा पास CRT टीवी है चाइना का। ये किट है, यूनिवर्सल किट है इसके अंदर। तो पहले मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ मशीन से। ठीक हो गया जी, क्योंकि इसके अंदर मिट्टी बहुत है। पहले मैं इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेता हूँ और उसके बाद हम देखते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। सही हो गया जी। तो पहले मैं इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेता हूँ जी। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। सही हो गया जी। तो आप लोगों ने एक चीज़ का ख्याल करना है। आप लोगों ने चाइना की जितनी भी बॉडी आती है वो थोड़ी सी कमज़ोर होती हैं। उसके नीचे आप लोगों ने कोई ना कोई टैग दे देना है। ठीक है। ठीक है जी। मैंने किसी को दिया हुआ है बंदे को पकड़ने के लिए, एक बंदा पकड़ा हुआ है इसने। तो आप लोग इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल करें, वैसे ना छोड़ें। असल में मैंने वैसे नहीं छोड़ा हुआ, मैंने किसी बंदे को बिठाया हुआ है साथ में। ठीक है। ये देख सकते हैं आप, मैंने इसको टैग दे दिया है। अगर मेरे साथ कैमरा ना होता तो मैं खुद ही इसको टैग दे देता, लेकिन अभी मेरे पास कैमरा हाथ में, तो इस वजह से मैंने इसको खड़ा करके मैंने इसके पीछे टैग दे दिया है। तो बहरहाल ये जो हमारा फॉल्ट था, पहले तो हमें यह मालूम होना चाहिए कि हमारा फॉल्ट कौन सा था। हमारा फॉल्ट वर्टिकली था। सही हो गया जी। तो वर्टिकली सेक्शन कौन सा है वो मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन पहले जितनी भी इसकी वायरें हैं वो हम निकाल देते हैं। सही हो गया जी। जितनी भी इसकी वायरें हैं वो हम पहले इसकी निकाल देते हैं। तो ये हमारी फ्रंट की वायर है, सॉरी फ्रंट की कह रहा हूँ, आई की वायर है ये। और उसके बाद ये हमारे फ्रंट की वायर है। फ्रंट में जो कीपैड लगे होते हैं, वॉल्यूम चैनल अब चेक करने के, वो है। उसके बाद ये हमारे स्पीकर की वायर है, ये भी हमारे स्पीकर की वायर है। सही हो गया जी। उसके बाद ये हमारी डिकाउंसिंग की वायर है और ये हमारी पावर की वायर है। तो मैंने जितनी भी वायरें थी वो मैंने सारी निकाल दी। अभी हमारे पास किट फ्री हो गई है। अब किसी ने ये भी पूछा था, भाई ये वायर कौन सी है। ये वायर असल में RGB कलर की है और उसके बाद 9 वोल्ट और ग्राउंड ये होते हैं इसके साथ। तो इसके अंदर 5 वायरें होती हैं, RGB और ग्राउंड और 9 वोल्ट। सही हो गया जी। तो बहरहाल अभी जो हमारा फॉल्ट था वो ये था कि इसके अंदर जो ये वर्टिकल IC है, ये आप देख सकते हैं, ये जो IC है ये वर्टिकली IC है। या तो ये ख़राब है या तो इस साथ में कोई कंडेंसर होगा वो ख़राब होगा। बहरहाल अभी तो हमें यही चेक करना होगा। लेकिन आप लोगों ने एक चीज़ का ख्याल करना है, जब भी आप किसी टीवी को खोलें तो आप ऊपर से पहले देख लें, क्योंकि आपका काम यही होता है कि जब आप टीवी को खोलते हैं तो पहले आप ऊपर से सर्वे कर दें, ऊपर से नज़र मार दें। अगर कहीं से डैमेज हो या कहीं से आपको लग रहा है यहाँ पर कोई चीज़ ख़राब है, तो आप पहले उससे चेंज कर दें या चेक कर दें। तो पहले हम वर्टिकली लाइन के साइड जाते हैं और देखते हैं कोई कंडेंसर वगैरह खुला तो नहीं, या तो कोई चीज़ रेजिस्टेंस वगैरह तो नहीं फटी हुई,
या कोई इसका जंपर वगैरह तो नहीं उड़ा हुआ, वो हम सारा देख लेते हैं। और ये मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है अभी, तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देख लें आप, ये आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा कंडेंसर है ये फुला हुआ है, ये हमारा कंडेंसर फुला हुआ है। तो अब क्या करेंगे हम, पहले तो हम इसको चेंज करेंगे और चेंज करने के बाद हम इसको चालू करके देखेंगे। अगर हमारा टीवी ओके होता है तो कोई मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, तो हम इसको चेंज कर देंगे। अगर फिर भी क्लियर नहीं होता तो फिर हम आईसी की जानिब जाएंगे और आईसी को भी चेक करेंगे। सही हो गया जी। तो पहला हमारा काम यही है, क्योंकि हमने ऊपर ऊपर से देखा हुआ है ये फटा हुआ है, तो किसी और चीज़ पे हाथ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप ऊपर से देख सकते हैं कोई डैमेज है तो फिर आप पहले आप उसको चेंज कर दें, लेकिन वो उसी साइड का हो, क्योंकि अगर उसी साइड का फॉल्ट है तो फिर पहले आप लोगों ने उसी साइड का चेक करना हो। ये आप देखते हैं ये वर्टिकल के कंडेंसर हैं, लेकिन ये आउटपुट का जो ये होता है कंडेंसर, वो भी मैं आपको दिखाई देता हूँ। पहले ये मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो ये आप कंडेंसर देख सकते हैं, ये वाला हमारा कंडेंसर है। तो ये आप देख सकते हैं इसकी लाइन जो है वर्टिकल के जानिब जा रही है। सही हो गया जी। तो पहले मैं इस कंडेंसर को निकाल देता हूँ और इसकी साइड पर दूसरा लगाएंगे और फिर देखेंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या थी। ठीक है जी। तो पहले मैं इसको निकाल देता हूँ और निकालने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ से कंडेंसर निकाल दिया है। मैं आपको कंडेंसर दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये है मेरे पास कंडेंसर जो कि मैंने यहाँ से निकाला है। तो इसकी अगर मैं आपको वैल्यू दिखा दूँ तो ये आप देख सकते हैं कि 25 वोल्ट 1000 UF है। सही है कि 25 वोल्ट 1000 UF इसकी वैल्यू है इस कंडेंसर की, जो कि ये फुला हुआ है। ये आप देख सकते हैं, बआसानी देख सकते हैं कि ये फुला हुआ है। तो बहरहाल हम इसको चेंज करते हैं 25 वोल्ट 1000 UF। ठीक है जी। तो अब यहाँ पर हम दूसरा लगाएंगे, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं उठाता हूँ अभी। तो ये आप देख सकते हैं मैंने इसको दूसरे को उठा लिया। तो आप ये देख सकते हैं कि ये 35 वोल्ट 1000 UF, ये इससे 25 वोल्ट 1000 UF से कई गुना बेटर है। सही हो गया जी। कई गुना ये बेहतर है, ये 25 वोल्ट 1000 UF से कई गुना बेहतर है ये। सही हो गया जी। ये क्योंकि 35 वोल्ट ज़्यादा है, 25 वोल्ट कम है, लेकिन 25 वोल्ट की जगह पर अगर हम 35 लगाएं तो चलेगा। अगर 35 की जगह पर 25 लगाएं तो फिर नहीं चलेगा, क्योंकि 35 वोल्ट ज़्यादा होते हैं तो वो 25 को कवर कर लेंगे। अगर 25 की जगह पर 35 लगाएं तो वो कवर कर लेंगे, लेकिन 35 की जगह पर हम 25 नहीं लगा सकते, क्योंकि वो 35 वोल्ट को रिक्वायर्ड होती है उसको। अगर आप वो 25 वोल्ट देंगे तो वो पहले से ही कम वोल्ट में होगा तो वो बस्ट हो जाएगा। तो अब हम इसको लगाते हैं और देखते हैं कि अभी हमारे रिज़ल्ट कैसे आती है। 35 वोल्ट 1000 UF। ठीक है जी। तो मैं अभी इसको लगाता हूँ और फिर हम देखते हैं। सही हो गया जी। जी तो दोस्तों आप देखते हैं कि मैंने इसका जो कंडेंसर है वो मैंने चेंज कर दिया है। तो मैं अगर आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पर एक कंडेंसर लगा था, तो मैंने इसको चेंज कर दिया है अभी। सही हो गया जी। तो मैं आपको फ्रंट से भी दिखा देता हूँ कंडेंसर मैंने जो चेंज किया हुआ है, मैं आपको फ्रंट से भी दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैंने कंडेंसर चेंज किया है। सही हो गया जी। ये जो कंडेंसर है मैंने अभी इसको चेंज किया है। सही हो गया। तो आप लोगों ने एक चीज़ का ख्याल रखना होता है कि ये आप देखते हैं ये वाइट वाली साइड है, इसका आप लोगों ने बहुत ही ख्याल करना होता है। ये देख लें, ये कंडेंसर है हमारे पास, तो ये आप देख लें कि इसका जो ये वाइट वाली साइड होती है ना, वो आप लोगों ने वाइट वाली साइड लगानी होती है। लेकिन और जितनी भी साइड वो लिखी हुई है या ब्लैक है उनको आप छोड़ देना। आप सिर्फ ध्यान करना है कि वाइट वाली लाइन कहाँ पर है। ये आप देख सकते हैं वाइट वाली लाइन बनी हुई है, वाइट का पट्टा बना हुआ है, एरो भी दी हुई है इन्होंने। तो आप लोगों ने क्या करना है कि यहाँ पर इसको लगाना है, ऐसे यूँ नहीं लगाना आप लोगों ने। ठीक है जी। ये थोड़ा सा ख्याल करना है, आप लोगों ने यूँ लगाना है, वैसे नहीं लगाना। सही हो गया। तो आप लोगों ने ऐसे लगाना है इसको। तो मैंने अभी इसको लगा लिया है। सही हो गया जी। तो आप लोगों ने इस चीज़ का बहुत ख्याल करना है। सही हो गया। ये चीज़ आप लोगों ने माइंड में रख लेनी है, अपने दिमाग में बिठा देनी है कि भाई ये कंडेंसर कैसे लगाया जाता है। तो बहरहाल ये तो हो गया, हमने ये कंडेंसर लगा लिया। अब हम इसको चालू करके चेक करते हैं। अगर ये हमारा फॉल्ट क्लियर होता है तो फिर तो फर्स्ट क्लास, तो हमारी टीवी चालू हो जाएगी। अगर नहीं तो फिर हम क्या करेंगे, इसकी जो वर्टिकल आईसी है उसके साथ छेड़छाड़ करेंगे और देखेंगे कि उसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो बहरहाल अभी हम इसको चालू करके देखता हूँ मैं इधर से ही।
मैं कहीं और नहीं चाहता। पहले मैं इधर से ही चालू करके चेक कर लेता हूँ। अगर यहीं से हमारा फॉल्ट क्लियर हो जाता है इस कंडेंसर से ही तो बात बनती है, वरना हमें इसकी आईसी जो है वो चेंज करनी पड़ेगी। तो मैंने अभी इसको लगा लिया पावर में। अब तो देखते हैं कि अभी इसकी रिज़ल्ट क्या आ रही है। तो बहरहाल अभी तो कोई चीज़ शो नहीं हो रही, क्योंकि वैसे ही ये ब्लैक एंड वाइट आता है। तो मैं उसके फ्रंट में जाके कुछ बटन प्रेस करता हूँ, कुछ मैं बटन प्रेस करके चेक करता हूँ कि तो अब हमारा टीवी क्लियर हो गया है। ठीक हो गया जी। तो मैं फ्रंट में चल के आपको सारा दिखाऊंगा। सही हो गया। तो मैं फ्रंट में चल के आपको सारा चेक करवाता हूँ। तो ठीक हो गया जी। तो मैं अभी सारे टीवी को फ़िट कर लेता हूँ, क्योंकि ये फ़िट करना भी बहुत आपका टाइम ले लेगा। तो मैं सारे टीवी को फ़िट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको सामने से दिखाऊंगा। सही हो गया जी। तो मैं अभी सारे टीवी को फ़िट कर लेता हूँ। साहब देखते हैं कि मैं अभी फ्रंट में आ गया हूँ। तो मैंने अभी टीवी को तैयार कर लिया है। तो अब हम इसको चेक करते हैं। मैं अभी इसको पावर में लगाने लगा हूँ। तो मैंने अभी इसको पावर में लगा लिया है। सही हो गया जी। तो मैंने अभी इसको पावर में लगा लिया है। तो अब हम इसको चेक करने लगे हैं। तो मैं अभी रिमोट से मेन्यू वगैरह का बटन प्रेस करता हूँ। ये आप देख सकते हैं इसके मेन्यू वगैरह आ रहे हैं। सही हो गया जी। तो अब आप देख सकते हैं कि इसके मेन्यू वगैरह आ रहे हैं। तो ये मेरी वीडियो आपको कैसे लगी? अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लोग मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो अब तक के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह अगली वीडियो के लिए जल्द हाज़िर होंगे। खुदा हाफ़िज़।